नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि आज की टॉपिक है कफ, कोल्ड, रनी नोज। मतलब आज के समय आप लोग देख रहे होंगे कि ठंडियों का समय चालू हो रहा है। अब सर्दी, खांसी ये सब आम समस्याएं बन जाएंगी। लेकिन एलोपैथिक दवाइयों से जो साइड इफ़ेक्ट्स हो रहे हैं, मौतें हो रही हैं, उनसे बचने के लिए हर्बल औषधि इलेक्ट्रो होम्योपैथी पे हम चर्चा करेंगे। साथ ही हम आपको कुछ घरेलू नुस्खे भी बताएंगे, इलेक्ट्रोपैथी उपचार भी बताएंगे, साथ ही साथ घरेलू उपचार भी बताएंगे। लेकिन उससे पहले हम आपको परिचय करवा देते हैं। नमस्कार साथियों, मैं डॉक्टर मनीष कुमार श्रीवास्तव, शिवा इलेक्ट्रो होम्योपैथिक क्लिनिक, पालघर, महाराष्ट्र से। दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे खांसी के प्रकार, कारण, लक्षण और इलेक्ट्रोपैथी द्वारा उसके प्रभावी इलाज। इलेक्ट्रोपैथी वह चिकित्सा पद्धति है जो हर्बल और बायो एनर्जी बेस्ड सिस्टम पर काम करती है। यह शरीर की नेचुरल हीलिंग पावर को सक्रिय करती है और किसी भी दवा में केमिकल या टॉक्सिक एलिमेंट्स नहीं होता। तो दोस्तों, सबसे बड़ी बात कि पहली सवाल होती है आम जनमानस के मन में कि खांसी क्यों होती है। तो आज हम इस टॉपिक पे क्लियर करेंगे कि खांसी जो होती है वो संक्रमण के कारण हो सकती है, वह संक्रमण वायरल हो सकता है, बैक्टीरियल हो सकता है, एलर्जी के कारण हो सकती है। एलर्जी जैसे कि आपकी धूल, धुआं, परफ्यूम, ठंडी हवा, इन कारणों से भी हो सकती है। फेफड़ों में बलगम का बन जाने से, स्वर यंत्र में सूजन से, नाक से गले में स्राव, पोस्ट नेजल ड्रिप जिसको बोलते हैं, ठंडा गरम या आइसक्रीम इत्यादि का अत्यधिक सेवन से। मित्रों, अब हम चर्चा करेंगे, दूसरी हमारी टॉपिक होगी कि अब हमने आपसे बताया कि खांसी क्यों होती है। अब यह तो आपको पता होगी खांसी होती क्यों है। अब खांसी के टाइप्स, प्रकार कि कितने प्रकार के खांसी होती हैं, हम उनको पहचानेंगे कैसे, तो उस पर हम आपको इस वीडियो में, इस लाइव सेशंस में क्लियर करेंगे कि खांसी के जो प्रकार होते हैं उनके लक्षण क्या है, मुख्य कारण क्या है। इन सभी चीज़ों को हम स्टेप बाय स्टेप आपको बताएंगे। जैसे कि खांसी के प्रकार में आती काली खांसी, जिसे लोग वूपिंग कफ भी बोलते हैं। इसके लक्षण जो होते हैं, बार बार खांसी आना, उल्टी आना, सांस रुक जाती है, बैक्टीरियल संक्रमण हो जाती है। इसका मुख्य कारण होता है बैक्टीरियल संक्रमण। फिर नेक्स्ट स्टेप में आती है सूखी खांसी, जिसे लोग इंग्लिश में ड्राई कफ भी बोलते हैं। ड्राई कफ होने से गले में जलन होती है, आवाज़ बैठ जाती है और यह मुख्य कारण जो होता है धूल और एलर्जी से होती है। नेक्स्ट स्टेप में आती है बलगम वाली खांसी, जिसे प्रोडक्टिव कफ भी कहते हैं लोग इंग्लिश में, और इसके लक्षण होते हैं बलगम का अधिक बनना, ब्रोंकाइटिस और ठंड के कारण। इसके मुख्य कारण होते हैं ब्रोंकाइटिस और ठंड। इस कारण से आपकी बलगम वाली खांसी स्टार्ट होती है। नेक्स्ट स्टेप में आती है ऐंठन वाली खांसी। जब ऐंठन वाली खांसी आती है तो इसके लक्षण आप जानेंगे कैसे कि ऐंठन वाली खांसी है। इसमें जो होता है सीने में कसाव आती है, झटकेदार खांसी आती है और इसका जो कारण होता है ब्रोंकोस्पेज्म होता है। दूसरी आती है नेक्स्ट स्टेप में स्वर यंत्र शोथ। यह भी एक प्रकार की खांसी है। इसमें क्या होती है कि आवाज़ बैठ जाती है, बोलने में दर्द होती है, हम कुछ बोलते हैं तो दर्द होती है और इसका मेन जो मुख्य कारण है होने का ठंडी हवा या वायरल इन्फेक्शन के कारण होती है। तो मित्रों, अभी हमने डिस्कस किया खांसी होती क्यों है, खांसी के प्रकार क्या है। अब हम बात करेंगे इलेक्ट्रो होम्योपैथिक दवा फार्मूले के बारे में। मित्रों, हम जो भी दवाओं के बारे में बताएंगे यह सभी इलेक्ट्रोपैथी सिस्टम्स की होंगी, कोई एलोपैथिक दवा नहीं होगी। पहला टॉपिक हम बताएंगे काली खांसी या वूपिंग कफ। अगर किसी व्यक्ति को काली खांसी है और वूपिंग कफ है तो उसे S1C5F2P3 ग्रुप की मेडिसिन यूज करनी चाहिए। और यूज करने का जो तरीका होती है, प्रत्येक की 3 बूंदें आधा कप गुनगुने पानी में मिला करके दिन में 3 बार भोजन के बाद देने पर मरीज को तुरंत आराम मिलता है।
इसका जो उद्देश्य होता है श्वसन मार्ग की सूजन को घटा देता है, खांसी की तीव्रता को कम करता है और फेफड़े को आराम करवा देता है। सेकंड आती है सूखी खांसी, ड्राई कफ। ड्राई कफ के फार्मूले में हम आपको चर्चा करेंगे C5P2 F1 और A3 ग्रुप की दवाओं को। इसमें भी प्रत्येक दवा की 2-2 बूंदें आधा कप गुनगुने पानी में दिन में 3 बार भोजन के उपरांत देने से मरीज को त्वरित आराम मिलता है। गले की जलन कम हो जाती है, खांसी रिफ्लेक्स शांत करते हैं, स्वर यंत्र को नमी प्रदान हो जाती है। जिनको बलगम वाली खांसी आती है उनके लिए C2F3 S1 और A3 ग्रुप की वेपोराइजर एसेंस भी बोलते हैं, इसका मसाज करें। गर्दन के नीचे की तरफ, छाती के पर इनकी मसाज करेंगे, कंप्रेस करेंगे। साथ ही साथ प्रत्येक की 3-3 बूंदें आधा कप गुनगुने पानी में डालकर दिन में 2 बार भोजन के उपरांत इसे भी लेने से त्वरित बलगम वाली खांसी में आराम मिलता है। आराम मैंने त्वरित शब्द इसलिए यूज किया क्योंकि यह बलगम को जैसे ही आप कंप्रेस करते हैं इसको छाती पर, बलगम को ढीला करके बाहर निकालना स्टार्ट कर दी, श्वसन नली को एकदम क्लियर कर देता है, साफ कर देता है और सांस लेने में आराम होती है। ठीक है, इसीलिए तुरंत एकदम फास्ट इसका एक्शन होता है। ऐंठन वाली खांसी जो होती है, ऐंठन वाली खांसी का मतलब होती है अस्टिमेटिक कस, जिनको अस्थमा वाली आती है, दमा फूलती है, उस केस में C5H10P3 और F2 ग्रुप की मेडिसिन की प्रत्येक की 3-3 बूंदें दिन में 3 बार गुनगुने पानी में भोजन के उपरांत, और अगर सांस फूलने में ज़्यादा दिक्कत हो रही है तो प्रत्येक आवर 5-5 बूंदें जुबान पर मरीज को लेना चाहिए। जैसे ही दमे में रिलीफ हो तो इसकी टाइमिंग सुबह शाम कर देना चाहिए, प्रत्येक घंटे बंद कर देना चाहिए। ऐसा करने से मांसपेशियों की ऐंठन खत्म हो जाती है, ब्रोंकियल मांसपेशियों में जो ऐंठन होती है वो खत्म हो जाती है, सांस लेने में सुगमता हो जाती है, सूजन और बलगम को घटा दिया जाता है। थ्रोट इन्फेक्शन में जो खांसी आती है, स्वर यंत्र शोथ जिसको बोलते हैं हिंदी में, और इंग्लिश वर्ड होता है थ्रोट इन्फेक्शंस। इस केस में आपको C1, F1, A3 और WE का वाइट इलेक्ट्रिन मेडिसिन्स को प्रत्येक की 3-3 बूंदें इसे भी आधे कप गर्म पानी में मिक्स कर करके सुबह शाम भोजन के उपरांत लेने से त्वरित रिलीफ मिलती है। तो मित्रों, हमने यहाँ पर अभी आपको बताया खांसी के प्रकार, उनके लक्षण और इन सभी के इलेक्ट्रोपैथी उपचार। अब हम चर्चा करेंगे घरेलू उपचार। ये तो हमने आपको इलेक्ट्रोपैथी उपचार बता दिया। अब अतिरिक्त जो कुछ चीज़ें होती हैं जैसे लंग्स, इम्यूनिटी सपोर्ट, अतिरिक्त टॉनिक फार्मूला जैसे हम टॉनिक के रूप में आपको बता दीजिए, जैसे कि लंग्स और इम्यूनिटी में अगर सपोर्ट चाहिए तो उस केस में फार्मूला नोट कर लीजिए। S1C2F3P2 WE की 10-10 बूंदें 1 गिलास पानी में, गर्म पानी होनी चाहिए, ल्यूक वार्म वाटर, उसमें सुबह शाम देने से फेफड़ों की कार्यक्षमता बढ़ जाती है, इम्यूनिटी मजबूत हो जाती है और संक्रमण से सुरक्षा मिलती है। मित्रों, अब हम आपको कुछ घरेलू नुस्खे बताएंगे कि अगर अचानक से आपको इन सभी समस्याओं को फेस करना पड़ा, डॉक्टर्स मौजूद नहीं हैं, दवाइयाँ नहीं मौजूद है, तो उस केस में आप घरेलू नुस्खे को अपना सकते हैं। और जो उपचार हम बताएंगे वो बेहद ही आसानी से प्रत्येक घरों में मौजूद होता है, उसे उपयोग करके आपको बेहद आराम महसूस होगा। पहली नुस्खे हैं अदरक के रस, शहद, इन दोनों को मिक्स करके सूखी खांसी में 1 चम्मच दिन में 3 बार लेने से सूखी खांसी में कुछ हद तक आराम मिलता है। इसके अलावा भी तुलसी के पत्ती, काली मिर्च, लौंग का काढ़ा बना के पीने से बलगम निकालने में सहायक होता है।
दूसरी चीज़, गर्म पानी का भाप लेने से नाक व गले की सफाई हो जाती है। हल्दी वाला दूध पीने से रात में खांसी शांत होती है। गले में गर्म पानी से गरार करें, इससे स्वर यंत्र शोध में लाभकारी होगी। लेकिन विशेष बात का ध्यान रखें, ठंडा पानी पीने से बचें, आइसक्रीम, धूल भरा वातावरण से बचें। बच्चों व बुजुर्गों को एलोपैथिक कफ सिरप ना दें। इलेक्ट्रोपैथी दवाएं हमेशा निर्धारित मात्रा में लें। और एक अंतिम अपील है आप सभी से कि मित्रों, खांसी एक सामान्य लक्षण है, लेकिन इसका सही इलाज तभी संभव है जब कारण का निदान और सुरक्षित प्रणाली अपनाई जाए। शिवा इलेक्ट्रो होम्योपैथिक क्लिनिक में हम इलेक्ट्रोपैथिक सिद्धांतों पर आधारित हर प्रकार की खांसी के लिए विशेष हर्बल फार्मूले उपलब्ध कराते हैं। रासायनिक नहीं, प्राकृतिक उपचार ही सच्चा उपचार है। तो त्वरित आज ही संपर्क करें शिवा इलेक्ट्रो होम्योपैथिक क्लिनिक डॉक्टर मनीष कुमार श्रीवास्तव से। धन्यवाद, नमस्कार।